पाँव की जल्द फटी हुई है, उसमें से खून बहुत बहता है। ड्राइनेस है, खुश्की है, मैं आपको तरीका बता देता हूँ। मोम ले लें बाजार से, कहीं से भी मोम मिल जाएगी। कहीं से भी मोम लेके प्यारे भाई उसको थोड़ा सा पिघला के ना तो उन जगहों पे लगाएं। मोम नहीं लेते, सरसों का तेल लगाएं। अगर सरसों का तेल नहीं है, मोमबत्ती ले लो जनाब। मोमबत्ती लेके उसको पिघला के अपनी उन जगहों पे लगाएं और शोरबा, सूप, यखनी, कावा ये चीजें इस्तेमाल करें। बेसिक जब सर्दी बॉडी में बढ़ जाती है, विटामिन डी की कमी हो जाती है तो सर्दी बढ़ गई। जब सर्दी बढ़ेगी तो ऑटोमेटिक खुश्की आना शुरू हो जाएगी। तो पहले लोगों की एड़ियां फटती थी, पांव फटते थे, लेकिन अब क्या है, अच्छे अच्छे शूज आ गए, सॉक्स आ गई, फिर वैसलीन आपने लगानी शुरू कर दी। ऐसी चीजें करें, इंशाअल्लाह फज़लिल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। इतना बड़ा इशू नहीं है। और अगर इससे भी अच्छा आप करना चाहते हैं, अगर पुराना मर्ज है तो काइंडली किसी भी बर्तन में, किसी परात में सरसों का तेल डाल के तो उसमें 15-20 मिनट, आधा घंटा अपने पांव रख के ना बैठ जाया करें। तो ये नहीं होगा कि वो तेल आपके पांव को लगेगा। अल्लाह ने हाथ और पांव में ऑब्जर्विंग सिस्टम लगाया हुआ है, वो चीजों को अंदर से लेता है। तो ये तेल यकीनन आपकी बॉडी में जाएगा, आपकी खुश्की खत्म हो जाएगी और आपके पांव बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और चमकदार हो जाएंगे। जिस तरह बीबियां अपने पांव को, एड़ियों को कुच के रखती हैं, वैसे इंशाल्लाह फज़लिल्लाह हो जाएगा मेरे रब के हुक्म से। मोमन साहब ये पूछ रहे हैं बलगम खांसी का इलाज बता दें। वाह, बलगम, खांसी, नजला, जुकाम, केरा, चेस्ट के मामले, इनके लिए मैं अक्सर बताया करता हूं कि सुहागा ले लें। सुहागा बरियां जो हमारी पुरानी माएँ थी, दादियां थी, नानियां थी, उन सबको सुहागे के मतलब पता है। अगर आप किसी बूढ़े बंदे से दरियाफ्त करेंगे तो सबको पता है। कारी इजाज साहब, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू, बहुत शुक्रिया भाईजान। सुहागा बरियां 2 हिस्से यानी 10 ग्राम ले लें। लौंग पिसा हुआ देसी जो है ये 5 ग्राम ले लें। सुहागा 10 ग्राम है लेकिन बरिया किया हुआ यानी भुना हुआ, कच्चा नहीं, खाम नहीं लेना। ये दोनों चीजें जनाब बना के घर रख लें। आप इसमें से एक चने बराबर या 3 उंगलियों की एक चुटकी ले और शहद में थोड़ी 1 चम्मच शहद में मिक्स करके चाट लें, ऊपर से दूध पत्ती इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह फज़लिल्लाह खांसी, बलगम, रेशा, चेस्ट के मामले, जितने भी अमराज बारदा यानी सर्दी के जितने भी अमराज हैं, अल्लाह इन कुल्ली शफात आ फरमाएगा। इंशाल्लाह फज़लिल्लाह इस्तेमाल करिए। सर जी हाजी यासीन साहब ये पूछ रहे हैं हेपेटाइटिस सी का कोई इलाज या टोटका बता दें। लो जी, इलाज ही बता रहा हूँ, टोटका नहीं, हेपेटाइटिस सी का इलाज बता रहा हूँ। और ऑनलाइन में जो बातें कर रहा हूँ, अगर ये बातें पूरी ना हो तो बरोज़ माशर और दुनिया में आके मेरा गिरेबान पकड़ सकते हैं। थोड़ा अर्सा पहले मेरे एक दोस्त थे, बुजुर्ग थे, वो बहुत हो गए, अल्लाह उनको गरीब के रहमत फरमाए। मैं दुआ करता हूँ कि ऐसे चौधरी साहब के ससुर थे, अल्लाह उनको जन्नत में करवट करवट मुकाम अता करे। वो नेक और अल्लाह के बंदे थे। वो तेल पे दम करके देते थे लोगों को, काले यरकान के लिए तेल पे दम करके देते। मेरे दोस्त थे, बेत कलवी थे, तो मैंने कहा ये क्या राज है। तो वो हाथ पड़े कि मैं अगर किसी को वैसे बताऊंगा सरसों का तेल इसकी मालिश करें तो किसी ने मानना नहीं है। तो मैं इसीलिए कहा करता हूं भाई सरसों का तेल ले आए, मैं दम कर देता हूं, आपका काला यरकान ठीक हो जाएगा। ये राज मुझे बता के गए, वो जन्नती बंदे थे। तो प्यारे भाइयों, आप 21 दिन, जिन जिनको काला यरकान है, जिन जिनको भी हेपेटाइटिस सी है, वो अपनी बॉडी के ऊपर सिर्फ सरसों का तेल जो है ना वो मलना शुरू कर दें। डेली सरसों का तेल मलें और तेल मलने के बाद प्यारे भाइयों 2-3 घंटे बाद नहा लें। मेरे रब के हुक्म से 21 दिन की ये मशक कर ले। अगर किसी को हेपेटाइटिस सी रह जाए तो मुझे पकड़ लीजिए, मेरा मुजर्रब है। मैंने ये खुली बातें कर दी हैं, छुपाया नहीं। देखिए हेपेटाइटिस सी है क्या? ड्राइनेस है, खुश्की है, टाइफाइड है, ताप है, इसके अलावा तो कुछ भी नहीं। पर क्या है कि हमने खाने अपने चेंज कर लिए। मेरा आपको ये जाती तौर पे मशवरा है, आप अपने खाने दुरुस्त कर लें, लंबे शोरबे वाले खानों का इंतखाब कर लें। नबी अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो फरमान है उन पे अमल शुरू कर दें। इंशाअल्लाह फज़लिल्लाह 21 दिन की मालिश करने से आपका जो है ना हेपेटाइटिस सी खत्म हो सकता है। ये मैं दावा करता हूं, ये मैं गारंटी देता हूं। बिस्मिल्लाह पढ़ के करके तो चेक कर ले। इंशाअल्लाह खाने शोरबे वाले और जिस्म पे मालिश करें और नीम गर्म पानी से गसल करें। 21 दिन करके फिर जाके अपना टेस्ट करा लीजिए और मुझे टेस्ट सेंड कर दीजिए। इंशाअल्लाह फज़लिल्लाह मैं हाजिर हूं। ये टोटका नहीं है, ये परमानेंट इलाज है जो आपके सामने रख रहा है। हेपेटाइटिस सी का बी पे भी काम करता है, ए पे भी काम करता है। ये सारे ड्राइनेस के मामला हैं जी।